अस्सलाम वालेकुम क्लास, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक दैट इज ट्रेडिशनल बेसिस फॉर पे, सीनियोरिटी एंड मेरिट बेस पे। दीज आर द टू मोस्ट पॉपुलर पे सिस्टम्स विच वी विल डिस्कस टुडे, एंड देर आर सम स्लाइड्स विच वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड इन द प्रीवियस लेक्चर, बट इन द beginning I will try to have a sort of recap so that we can have a revision for the basic slides, and then we will move forward. Now let's discuss the outline we will discuss today. We will discuss these topics related to the seniority and longevity pay. Seniority and longevity pay are the two different concepts, but these are alternatively used. But we will discuss the technical difference between the seniority and longevity pay. Then we will discuss about the merit pay systems, and then we will discuss about the performance appraisal method and the different methods of appraising the performance of employees. We will also discuss the different errors and biases which usually the managers commit during the appraisal process of performance of employees. Then we will also discuss that how this appraisal process is linked with the performance, and especially the pay for performance link. We will discuss about this link. Then we will discuss the advantages and possible limitations of the merit pay systems as well as the seniority based pay systems. So these are the topics which we are going to discuss today. Now let's discuss the concept of collective bargaining. Collective bargaining is the process of negotiation with the labor context. And it provides a process and procedure to deal with the grievances of the employees. So for dealing with the employees related matters, the different contacts and grievances related procedures and other related issues about the employees are discussed in this collective bargaining process. Collective bargaining process leads to the job control unionism. And it is the process through which we control the unions, and there are the different collective bargaining units in the different organizations, and there are the different union shops and closed shops. This concept of union shop and closed shop, these are again the alternative concepts, but let's briefly discuss the difference between union shops and closed shops. The term closed shop is used to signify an establishment employing only the members of a labor unions. It means कि closed shop का concept ये है कि जब भी employment करनी होती है organization ने, तो वो सिर्फ एक labor union के members को employ करते हैं within the organization. इस process को या इस concept को हम कहते हैं closed shop. The other concept is the union shop. The union shop a closely allied term and related term, which indicates a company where employees do not have to belong to labor union when hired, but are required to join within a specified period of time in order to keep their jobs. So the concept of union shop indicates that it is not necessary for the organization to employ the members of the labor union, but they can hire the different candidates from the open market. But within the specified period of time, these candidates will have to join the unions. So ये briefly मैंने discuss किया है दोनों concepts को, closed shop concepts को और union shop concepts को. मैं again थोड़ा सा इसको repeat कर देता हूँ. Closed shop concept में ये होता है कि जो labor union होती है उसके members ही को हम employment देते हैं within the organization. इस concept को हम कहते हैं closed shop concept. और यूनियन शॉप कॉन्सेप्ट का ये है कि जब हमने एम्प्लॉयमेंट करनी होती है तो डिफरेंट कैंडिडेट्स को हम ओपन मार्केट से रख सकते हैं, उनको रिक्रूट कर सकते हैं और उनको एक स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम देते हैं. विद इन दैट स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम दे विल हैव टू जॉइन दी यूनियंस. तो ये दो कॉन्सेप्ट थे, क्लोज शॉप कॉन्सेप्ट एंड यूनियन शॉप कॉन्सेप्ट.
Seniority based pay, a very important and traditional based pay system, which is widely used in the different organizations and mostly used in the public sector organizations. This seniority pay system is designed to award the job tenure. And it essentially provides the automatic pay increases. यानी एम्प्लॉयज़ की जो पे है ऑटोमेटिकली इंक्रीज़ कर जाती है जब उनका टेन्योर जो है एक पर्टिकुलर पीरियड के बाद उनकी ऑटोमेटिकली पे इंक्रीज उनको मिल जाती है विद रिस्पेक्ट टू द सीनियरिटी. यानी इट डजंट रिलेट द पे इंक्रीज विद द परफॉर्मेंस ऑफ द एम्प्लॉयज़. जैसे ही उनका टेन्योर कंप्लीट होता है, जैसा एक साल के बाद पब्लिक सेक्टर में आपके एक साल के बाद इंक्रीमेंट लग जाती है या पे इंक्रीज हो जाती है इन द पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन, तो दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ दिस seniority based pay system. In this sort of pay systems, the performance assessments tend to be very subjective in the nature ke isme aapko jo hai automatically aapko pay increase mil jati hai with respect to the jaise jaise aapka time period organization ke sath increase hota hai, and it set base pay with the time designated increases. एक बेस पे तो आपको मिलती है लेकिन एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद आपको इंक्रीज मिल जाता है ऑटोमेटिकली पे में. इट फैसिलिटेट्स द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ पे एंड इट अवॉइड्स द परसेप्शन ऑफ फेवरेटिज्म. नाउ दिस इज़ द एडवांटेज ऑफ दैट सीनियरिटी बेस पे सिस्टम कि इसमें किसी किस्म की जो फेवरेटिज्म के चांसेस नहीं होते. नाउ फिर इसका मतलब ये है कि आप ऑटोमेटिकली जैसे ही एक टेन्योर कंप्लीट होता है तो आपकी एम्प्लॉय की जो पे जो है वो बढ़ जाती है. So there's a little chances of favoritism in this sort of pay system, and one of the disadvantages ka kya hota hai ki it is a poor fit with the most competitive strategies. ye koi itni zyada competitive strategy jo hai consider nahi hoti. uski reason ye hai kyunki employees ko pata hota hai ki ek particular period ke baad ya ek saal ke baad unki pay badh jani hai, to they are not motivated towards performance. wo zyada motivated nahi hote, theek hai. to is wajah se इसको हम कहते हैं दिस इज़ दी लेस कॉम्पिटिटिव स्ट्रेटजी फॉर दी ऑर्गेनाइजेशंस. लेकिन इसका जो बेनिफिट क्या है कि इसमें किसी किस्म की फेवरेटिज्म नहीं होती. ऑटोमेटिकली जो है मुख्तलिफ एम्प्लॉयज़ की जो है पे इंक्रीज हो जाती है विद रिस्पेक्ट टू दी सीनियरिटी. सो दी ऑटोमेटिक पे एडजस्टमेंट्स वर यूज टू प्रोटेक्ट द पब्लिक सेक्टर एम्प्लॉयज़ फ्राम दी पॉलिटिकल. इसमें कोई ऐसी इन्वॉल्वमेंट नहीं होती और ऑटोमेटिकली जो है एडजस्ट हो जाती है, पे एडजस्ट हो जाती है इन दी सीनियरिटी बेस्ड पे सिस्टम्स. सो सीनियरिटी बेस्ड पे सिस्टम, इन दी सीनियरिटी बेस्ड पे सिस्टम द ऑब्जेक्टिव इज टू रिवार्ड द जॉब टेन्योर थ्रू द परमानेंट इंक्रीज टू द बेस सैलरी एंड एम्प्लॉय स्टार्ट एट सेट बेस पे then receive time designated pay increases. so with the after the particular period of time automatically the pay increase ho jati hai employees ki. employees can reach a maximum pay level for a position but are expected to be promoted and qualify for a new higher pay structure. nabhi khas particular level tak unki pay pahunch jati hai to for a particular position to uske baad unko higher structure ho jata, pay ka structure ho jata hai. so that is the concept of seniority pay. अच्छा, इसे सिमिलर कॉन्सेप्ट है जो हम यूज़ करते हैं इसमें कंपनसेशन मैनेजमेंट, दैट इज़ द लॉन्गेविटी पे. लॉन्गेविटी पे समटाइम्स इट इज़ अल्टरनेटिवली यूज टू डेट ऑफ द सीनियरिटी पे. इन दोनों का जो कॉन्सेप्ट है ऑलमोस्ट सेम है, बट इसमें थोड़ा सा डिफरेंस जो है वो मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ आपको. जो लॉन्गेविटी पे है इट इज़ डिज़ाइन टू पे ग्रेड मैक्सिमम फॉर लेंथ ऑफ सर्विस and it is the important strategy to reduce the employee turnover. again it is mostly used for the most government employees just like the seniority based pay system. and there is a general schedule system which is usually designed for the federal employees. so in this pay system this sort of pay system, that is the longevity pay system, rewards the employees who have reached pay grade maximum and who are not likely to move into the higher grades. यानी इसमें क्या होता है कि हम ग्रेडिंग कर लेते हैं और उस ग्रेडिंग में डिफरेंट स्टेप्स डिफाइन कर लेते हैं, ठीक है.
उस स्टेप्स में उनकी डिफरेंट पे इंक्रीज हो जाती है। लाइक अगर शुरू में आप 2-3 साल एक स्टेप में हैं तो आपको डिफरेंट किस्म की परसेंटेज इंक्रीज मिलती है पे में। फिर आप नेक्स्ट स्टेप में मूव हो जाते हैं तो आपको डिफरेंट पे इंक्रीज मिलता है। फिर आप नेक्स्ट स्टेप में मूव हो जाएंगे तो आपको डिफरेंट पे इंक्रीज मिलेगा। तो ये कॉन्सेप्ट है उसमें लॉन्गेविटी पे में। अगेन आई वुड से कि सीनियोरिटी एंड लॉन्गेविटी पे जो है ऑलमोस्ट सिमिलर कॉन्सेप्ट है, लेकिन थोड़ा सा टेक्निकल डिफरेंस है जो मैंने अभी एक्सप्लेन किया आपको। नाउ अगेन लेट्स टेक एन एग्जाम्पल विद रिस्पेक्ट टू दैट लॉन्गेविटी पे सिस्टम। यूजली इट इज डिवाइडेड इन टू डिफरेंट स्टेप्स, ठीक है, एंड दीज स्टेप्स आर डिजाइन ऑन द बेसिस ऑफ द स्किल्स एजुकेशन एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली ऑन द बेसिस ऑफ देयर एक्सपीरियंस लेवल्स एंड द सीनियोरिटी लेवल्स। एंड द एम्प्लॉयज हु आर एलिजिबल फॉर 10 विद इन ग्रेड पे इंक्रीजेज, ठीक है, उसमें जो भी एलिजिबल एम्प्लॉय है उनके लिए हम ये स्टेप्स डिफाइन कर देते हैं। द स्टेप वेटिंग पीरियड ऑफ 1 to 3 years, यानी इनका 3 साल का वेटिंग पीरियड होता है अगले स्टेप में मूव करने का। ठीक है, एम्प्लॉयज आर एलिजिबल फॉर 10 विद इन ग्रेड पे इंक्रीजेज। वेटिंग पीरियड्स विद इन ईच स्टेप आर स्टेप 1 to 3। अब इसमें देखें स्टेप 1 to 3 सपोज के 1 year है, एक इसका साल है, ठीक है, तो उसमें आपको डिफरेंट पे इंक्रीज मिलेगा। तो नेक्स्ट स्टेप है वो 4 to 6 है, दैट इज इक्वल टू 2 years, तो उसमें आपको डिफरेंट पे इंक्रीज मिलेगी। इसका नेक्स्ट स्टेप जो है दैट इज 7 to 9, ठीक है, 7-8 तीन स्टेप हैं, इसमें आपको डिफरेंट किस्म का पे इंक्रीज मिलता है, या 3 साल होते हैं इसमें पर स्टेप में, ठीक है। तो इसमें डिफरेंट स्टेप के साथ आपको डिफरेंट पे इंक्रीज ऑफर करते हैं। तो दैट इज द कॉन्सेप्ट ऑफ लॉन्गेविटी पे। अब इसमें जो हमने अभी डिस्कस किया है सीनियोरिटी बेस्ड या लॉन्गेविटी पे बेस्ड सिस्टम्स, इसके मैंने आपको बताया कि इसके अपने एडवांटेजेस भी हैं और अपने डिसएडवांटेजेस भी हैं। इसके जो एडवांटेजेस ये हैं कि एम्प्लॉयज पे परसीव दैट दे आर ट्रीटेड फेयरली बिकॉज दे अर्न द पे इंक्रीज बाय एन ऑब्जेक्टिव स्टैंडर्ड्स इंस्टेड ऑफ सुपरवाइजरी जजमेंट। नो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। ये कह रहा है कि इसमें जो आपकी परसेप्शन होती है इन द आई ऑफ एम्प्लॉयज वो बड़ी फेयर ट्रीटमेंट की होती है, कि वो फेयरली ट्रीटमेंट हो रहे हैं, क्योंकि इसमें किसी किस्म की जो है जजमेंट की बेस पे पे इंक्रीज नहीं हो रही, या सुपरवाइजर या आपके बॉस की जजमेंट की बेस पे पे इंक्रीज नहीं हो रही। तो इन दैट सेंस इट इज़ मोर ऑब्जेक्टिव इन नेचर, कि आपकी जो पे इंक्रीज है विद रिस्पेक्ट टू, क्योंकि टेन्योर हो रही है, जैसे ही जिसका टेन्योर कम्प्लीट होगा उसका पर्टिकुलर ईयर कम्प्लीट होगा विद इन द ऑर्गेनाइजेशन और सीनियोरिटी उसकी इंक्रीज होगी, उसके साथ साथ उसकी पे इंक्रीज करती जाती है। इट्स सेट पे इंक्रीजेज फैसिलिटेट द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ पे प्रोग्राम्स फॉर द एम्प्लॉयर्स, ठीक है, ये एक इट हेल्प्स द एम्प्लॉयर्स टू फैसिलिटेट द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द पे सिस्टम्स एंड इट अवॉइड्स द परसेप्शन बाय द एम्प्लॉयज ऑफ फेवरेटिज्म। ये भी हमने डिस्कस किया कि इसमें फेवरेटिज्म के चांसेस नहीं होते। बाकी जो सिस्टम्स हैं नो डाउट वो दे आर मोर कॉम्पिटिटिव सिस्टम लाइक मेरिट बेस्ड पे सिस्टम्स और परफॉर्मेंस बेस्ड पे सिस्टम्स, लेकिन उसका डिसएडवांटेज भी है कि उसमें फेवरेटिज्म के चांसेस होते हैं। लेकिन इसमें सीनियोरिटी बेस्ड जो पे सिस्टम है इसमें दे आर दी रेयर चांसेस ऑफ फेवरेटिज्म। नो नेक्स्ट जो पे सिस्टम है अभी हमने डिस्कस किया जो वन ऑफ द ट्रेडिशनल पे सिस्टम दैट इज द सीनियोरिटी बेस्ड पे सिस्टम। द सेकेंड जो मोस्ट पॉपुलर पे सिस्टम है दैट इज द मेरिट बेस्ड पे सिस्टम। इन मेरिट बेस्ड पे सिस्टम्स द पे प्रोग्राम्स दैट अज्यूम द एम्प्लॉयज कंपनसेशन ओवर टाइम शुड बी डिटरमिन्ड एट लीस्ट इन पार्ट बाय द डिफरेंस इन जॉब परफॉर्मेंस। सो जो पे इंक्रीज है दैट इज डायरेक्टली रिलेटेड विद द परफॉर्मेंस एंड दैट इज डायरेक्टली बेस्ड ऑन परफॉर्मेंस। If you are not performing, you will not get the pay increase. And the employees who are performing well, they will get the good pay increase. So in this sort of pay system, that is a merit-based pay system, the pay increase is directly linked with the performance of the employees. So permanent increases are based on performance. That is the logic behind this pay system. ये जो कॉन्सेप्ट है मेरिट बेस्ड पे सिस्टम दैट इज अगेन रिवार्ड द एक्सीलेंट एफर्ट्स और द रिजल्ट्स।
ये आपका बेसिक जो सिस्टम है दैट इज़ बेस्ड ऑन कि हम उन्हीं एम्प्लॉयज़ को रिवार्ड करते हैं जो अपनी फुल एफर्ट्स के साथ काम करेंगे एंड दे विल हु विल शो द रिजल्ट्स टू द ऑर्गेनाइजेशन. ठीक है. एंड वन ऑफ द एडवांटेज ऑफ मेरिट बेस्ड पे सिस्टम इज़ दैट इट मोटिवेट्स द फ्यूचर परफॉर्मेंस अनलाइक द सीनियरिटी. सीनियरिटी में क्योंकि परफॉर्मेंस जो है दैट वॉज अनरिलेटेड, इसमें आपकी जो है मोटिवेशन लेवल वो आपका इंक्रीज होता है. दैट इज द मोर कॉम्पिटिटिव स्ट्रेटजी एज कम्पेयर टू द सीनियरिटी बेस्ड पे सिस्टम, क्योंकि इसमें मोटिवेशन लेवल आपका एम्प्लॉयज़ का इंक्रीज होता है. उसे पता होता है कि परफॉर्म करेगा तो उसकी पे इंक्रीज होगी, अगर परफॉर्म नहीं करेगा तो पे इंक्रीज नहीं होगी. तो इन दिस सेंस द मोटिवेशन लेवल ऑफ द एम्प्लॉयज यू नो वो इन्हांस होता है. एंड अनदर बेनिफिट ऑफ मेरिट बेस्ड पे सिस्टम इज दैट इट हेल्प्स रिटेन द वैल्यूड एम्प्लॉयज. जो एम्प्लॉयज़ होते हैं जो अच्छा परफॉर्म कर रहे होते हैं, इट हेल्प द रिटेंशन ऑफ दीज इम्पॉर्टेंट एम्प्लॉयज़ फॉर द ऑर्गेनाइजेशन. एलिमेंट्स ऑफ द मेरिट बेस्ड पे सिस्टम, देर आर द सर्टन करेक्टरिस्टिक्स ऑफ मेरिट बेस्ड पे सिस्टम्स. वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक ऑफ मेरिट बेस्ड पे सिस्टम इज दैट इट इज़ बेस्ड ऑन ऑब्जेक्टिव एंड सब्जेक्टिव इंडिकेटर्स ऑफ जॉब परफॉर्मेंस. Now these are the very important concepts, that is objective and subjective indicators of job performance. Students, मैं आपको ये बात बताऊँ, performance को measure करना that is not an easy task, that is a very technical task. ठीक है. Performance की measurement में बहुत से technical issues होते हैं और वो हमें देखने होते हैं. For example, जो performance को हम कहते हैं that is a sort of concept. अब इसके बहुत से indicators हो सकते हैं, बहुत सी dimensions हो सकती हैं. ठीक है. लाइक मैं कहता हूँ कि परफॉर्मेंस जो है दैट इज द आउटपुट इंक्रीज, कि आपकी प्रोडक्शन इंक्रीज होगी तो परफॉर्मेंस है, दैट विल बी द परफॉर्मेंस ऑफ द एम्प्लॉय. अगर उसकी पंक्चुअलिटी है तो ही इज परफॉर्मिंग वेल. या हम कहते हैं कि वो जो है इफ़ ही इज़ ऑनेस्ट तो वो परफॉर्मिंग वेल कर रहा है. अगर उसकी अटेंडेंस अच्छी है तो वो अपने परफॉर्म कर रहे हैं. अगर उसकी एफिशिएंसी इफेक्टिवनेस अच्छी है तो वो ही इज़ परफॉर्मिंग वेल. सो ऑल दीज आर द डिफरेंट डायमेंशन ऑफ परफॉर्मेंस. ठीक है. एंड दीज डायमेंशन मे वेरी फ्रॉम ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन. ऑर्गेनाइजेशन ने खुद अपनी देखना होता है कि वट डायमेंशन आर इम्पॉर्टेंट फॉर दी एम्प्लॉयज विद रिस्पेक्ट टू अ पर्टिकुलर क्राइटेरिया ऑफ द परफॉर्मेंस. तो एक हमने ये डायमेंशन इसकी डिसाइड करनी होती है. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है, बहुत सी इसके इंडिकेटर्स होते हैं परफॉर्मेंस के, या इसकी कुछ जो वेरिएबल्स होते हैं ऐसे होते हैं जो सब्जेक्टिव इन नेचर होते हैं, कुछ होते हैं ऑब्जेक्टिव इन नेचर. नाउ इसमें सब्जेक्टिविटी और ऑब्जेक्टिविटी का जो कॉन्सेप्ट है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सब्जेक्टिव इंडिकेटर्स ऑफ परफॉर्मेंस वाले इंडिकेटर्स होते हैं जिसको मेजरेबल, जो मेजरेबल नहीं होते, जो क्वांटिफाइबल नहीं होते, उनको मेजर करने के लिए कोई स्टैंडर्ड स्केल अवेलेबल नहीं होता. ठीक है. नाउ लेट्स टेक डिस्कस द एग्जांपल ऑफ दीज सब्जेक्टिव मेजर्स. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द ऑनेस्टी ऑफ द एम्प्लॉयज. हाउ यू कैन मेजर द ऑनेस्टी ऑफ द एम्प्लॉयज? वी कैनॉट मेजर इट. ठीक है. दिस इज सब्जेक्टिव इन नेचर. दिस इज अ, इसको हम कहते हैं क्वालिटेटिव वेरिएबल. सिमिलरली इनोवेशन क्या है, कल्चरल वैल्यूज क्या हैं, ऑल दीज आर द सब्जेक्टिव वैल्यूज. इसको हम मेजर नहीं कर सकते बिकॉज देर इज़ नो स्टैंडर्ड अवेलेबल फॉर दीज सॉर्ट ऑफ मेजरमेंट्स. इसके ऑपोजिट अगर हम कहें कि उसकी जो जो आपके ऑब्जेक्टिव वेरिएबल्स वो होते हैं जो आपके मेजरेबल होते हैं, उनके लिए कोई स्टैंडर्ड अवेलेबल होता है. अगर इसको समझाने के लिए अगर इसकी एग्जाम्पल है लाइक वेट है, एज है, वेट को हम मेजर कर सकते हैं केजी में, पाउंड्स में, एज को हम मेजर कर सकते हैं ईयर्स में, मंथ्स में. तो दीज आर दी ऑब्जेक्टिव मेजर्स. इसी तरीके से परफॉर्मेंस के कुछ ऑब्जेक्टिव मेजर्स भी हो सकते हैं, लाइक पंक्चुअलिटी है, आप उसको मेजर कर सकते हैं कि कितने दिन जो है वो उसने अटेंड किया ऑफिस और कितने दिन नहीं किया, उसकी टाइमिंग क्या है. ठीक है. इस तरह के बहुत से ऑब्जेक्टिव मेजर्स, ऊपर उसने कितने प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस किए हैं, कितने घंटे उसने काम किया है. सो ऑल दीज आर दी ऑब्जेक्टिव मेजर्स विच आर मेजरेबल. नो होता यह है कि आप जब परफॉर्मेंस को मेजर करते हैं तो यू विल हैव टू इंक्लूड बोथ ही सब्जेक्टिव एंड ऑब्जेक्टिव मेजर्स. ठीक है. कभी भी ऐसा नहीं होता कि वी कैन नॉट से दैट द सब्जेक्टिव मेजर्स आर इम्पॉर्टेंट और द ऑब्जेक्टिव मेजर्स आर इम्पॉर्टेंट. एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली इसमें हम दोनों मेजर्स को देखते हैं, दोनों मेजर्स जो होते हैं या दोनों इंडिकेटर्स जो होते हैं, इनकी अपनी परफॉर्मेंस, इनकी अपनी इंपॉर्टेंस होती है. नो अक्सर मैं बताता हूँ इसको जब डिस्कस कर रहा होता हूँ मैनेजमेंट के थ्योरीज को, मैं कहता हूँ कि दीज आर जो कॉन्सेप्ट्स हैं मैनेजमेंट की थ्योरीज, लीडरशिप की थ्योरीज देखें, वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो है इस्लामिक प्रिंसिपल से मिलती हैं. और ये जो भी हम डिस्कस कर रहे हैं ऑब्जेक्टिव मेजर्स और सब्जेक्टिव इंडिकेटर्स का जो कॉन्सेप्ट है, ये भी आपको इस्लाम में मिलता है. इस्लाम ने भी जो परफॉर्मेंस के मेजर्स रखे हुए हैं, अगर आप उसको देखें, थोड़ा सा रिसर्च करें उस पर, तो उसमें बहुत से ऑब्जेक्टिव मेजर मिलेंगे और बहुत से सब्जेक्टिव मेजर्स मिलेंगे. लाइक इसमें ऑब्जेक्टिव मेजर क्या है, जिससे अल्लाह ताला ने 5 नमाजें फर्ज की हैं. नाउ दिस इज़ द ऑब्जेक्टिव मेजर, क्योंकि हम काउंट कर सकते हैं नमाजों को, कितनी नमाजें पढ़ी हैं या कितनी नमाजें नहीं पढ़ी. इसके ऑपोजिट अल्लाह ताला ने यह भी कहा है कि
आप जब नमाज़ पढ़ते हैं या डिफरेंट, तो हर एक को डिफरेंट सवाब मिलेगा, यानी उसकी जो अल्लाह ताला उसकी नीयत को देखेगा और उसकी तकवा को देखेगा, कितनी आप लगन से नमाज़ पढ़ रहे हैं। तो डैट इज़ दी सब्जेक्टिव मेजर्स। अभी बोथ मेजर्स आर इम्पोर्टेंट, सब्जेक्टिव मेजर्स एंड ऑब्जेक्टिव मेजर्स। इसी तरीके से जो ऑर्गेनाइजेशन में हम काम कर रहे होते हैं या हम अपने एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंस को इवेल्युएट कर रहे होते हैं, तो उसमें भी बोथ मेजर्स जो है उनका अपना रोल होता है। और वी टेन इट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर द मैनेजर्स टू केयरफुली यूज दीज इंडिकेटर्स ऑफ परफॉर्मेंस वाइल अप्रेजिंग द परफॉर्मेंस ऑफ एम्प्लॉयज़। नाउ इसमें मेरिट बेस्ड पे सिस्टम का डिस्कस कर रहे थे। मेरिट बेस्ड पे सिस्टम में जो एक करेक्टरिस्टिक होती है कि आप एम्प्लॉयज़ की पीरियोडिक परफॉर्मेंस रिव्यू करते रहते हैं, क्योंकि आपने पे इंक्रीज देना होता है, तो उसकी आफ्टर अ पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम आप उसको कंटिन्यू करते हैं उसका रिव्यू को, ताकि आप अकॉर्डिंगली पे इंक्रीज कर सकें एम्प्लॉयज़ की। नो दिस इज़ मोर रियलिस्टिक एंड अटेनेबल स्टैंडर्ड्स। ठीक है, ये बहुत रियलिस्टिक है और अटेनेबल है, जो स्टैंडर्ड्स को अचीव कर सकते हैं। पे इंक्रीजेज रिफ्लेक्ट द परफॉर्मेंस। सो अल्टीमेट जो ऑब्जेक्टिव है मेरिट बेस्ड पे सिस्टम्स का, कि जो पे इंक्रीज होती है दैट इज डायरेक्टली रिफ्लेक्ट विद द परफॉर्मेंस। जस्ट मीनिंगफुल पे इंक्रीज जो है डेट रेफर्स टू दी मिनिमम पे इंक्रीज डेट एम्प्लॉयज विल सी एज मेकिंग अ मीनिंगफुल चेंज इन दी कंपनसेशन। अगेन ये कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस कर लिया। एंड एडजस्टमेंट टू दी बेस पे शुड बी मेड अकॉर्डिंग टू द चेंज इन द कॉस्ट ऑफ द लिविंग और इन्फ्लेशन बिफोर अवॉर्डिंग मेरिट पे रेज। जब हम मेरिट पे दे रहे होते हैं तो उसमें इन्फ्लेशन और बाकी जो हम चीज़ें हैं उसको भी इसमें एडजस्ट कर लेते हैं। तो स्टूडेंट दिस वाज अनदर सिस्टम जो हमने डिस्कस किया, दैट इज द मेरिट बेस्ड पे सिस्टम। नाउ लेट्स डिस्कस अनदर वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, दैट इज द परफॉर्मेंस अप्रेजल। परफॉर्मेंस अप्रेजल इज द प्रोसेस ऑफ इवेल्युएटिंग एंड अप्रेजिंग द परफॉर्मेंस ऑफ एम्प्लॉयज। और अगेन दिस अ वेरी टेक्निकल टॉपिक। इसमें मैंने बताया कि परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करना, इसको जो है अप्रेज करना, डेट इज़ अ वेरी टेक्निकल थिंग। और इसमें एक कॉन्सेप्ट मैंने आपको इसका भी बताया कि बड़ा दी ने हाउ टू इंक्लूड दी सब्जेक्टिव मेजर्स एंड ऑब्जेक्टिव मेजर्स, उसकी इंपॉर्टेंस का भी हमने थोड़ा सा डिस्कस किया है। परफॉर्मेंस अप्रेजल जो सिस्टम्स होते हैं, दे आर द डिफरेंट सिस्टम्स विच कैन बी यूज बाई द डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन इन ऑर्डर टू अप्रेज द परफॉर्मेंस ऑफ एम्प्लॉयज। इसमें जो मोस्ट पॉपुलर सिस्टम्स हैं, चार किस्म के सिस्टम्स यूज होते हैं, जो आज की क्लास में हम डिस्कस भी करेंगे। ये एक द फर्स्ट वन इज द ट्रेड सिस्टम्स, इन विच वी फोकस ऑन द डिफरेंट ट्रेड्स एंड करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द एम्प्लॉयज। इसको भी हम डिस्कस करते हैं कि व्हाट आर द डिफरेंट ट्रेड्स विच कैन बी काउंटेड बाय द डिफरेंट मैनेजर्स एंड द सुपरवाइजर्स इन ऑर्डर टू अप्रेज द परफॉर्मेंस। द सेकेंड जो इसमें सिस्टम यूज होता है, दैट इज द कंपेरिजन सिस्टम्स। इन कंपेरिजन सिस्टम्स वट वी डू या वट द मैनेजर्स विल डू, दे विल कंपेयर द परफॉर्मेंस ऑफ ईच एम्प्लॉय विद द अदर एम्प्लॉयज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन and accordingly they will evaluate the performance। ठीक है, the third one जो है इसमें behavioral systems होता है। behavioral system में भी further दो किस्म के system use होते हैं, जिसमें हम employees के जो expected behavior है या उसका जो actual exhibited behavior है उसको review करते हैं, उसको investigate करते हैं और उसके मुताबिक फिर हम उसकी performance को evaluate करते हैं। जो the third one जो है fourth one डेट इज़ द गोल ओरिएंटेड सिस्टम। इन गोल ओरिएंटेड सिस्टम्स में हम ये चीज़ देखते हैं, डेट इज़ द सेम कॉन्सेप्ट एज यू हैव ऑलरेडी रेड अर्लियर, डेट इज़ द मैनेजमेंट बाई ऑब्जेक्टिव्स। इसमें हम एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को रिलेट करते हैं विद द गोल अचीवमेंट, कि जो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स हैं उन्होंने वाइल डूइंग जॉब विद इन द ऑर्गेनाइजेशन उन्होंने वो ऑब्जेक्टिव्स कितने ज़्यादा अचीव किए हैं उसको हम रिलेट करते हैं विद द परफॉर्मेंस ऑफ एम्प्लॉयज। सो दीज आर द मोस्ट पॉपुलर सिस्टम्स विच आर यूज्ड इन परफॉर्मेंस अप्रेजल प्लान्स। नाउ लेट्स डिस्कस दीज सिस्टम्स वन बाय वन इन मोर डिटेल। नाउ द फर्स्ट वन इज द ट्रेड सिस्टम फॉर द परफॉर्मेंस अप्रेजल। एंड एज आई टोल्ड यू, इन दिस सॉर्ट ऑफ सिस्टम
we discussed the different characteristics, and we review the different trait characteristics of the employees. And these systems are based on having raters evaluate each employee's traits or characteristics. Appraisals are typically scored using descriptions ranging from unsatisfactory to outstanding. हम इसमें एक स्केल बना लेते हैं, लाइक उसमें जो लोएस्ट वैल्यू हो सकती है अनसेटिस्फैक्ट्री हो सकती है, और जो हाईएस्ट वैल्यू हो सकती है डेट मे बी दी आउटस्टैंडिंग. इस दो एक्सट्रीम्स के दरमियान फिर हम एम्प्लॉयज को रेट करते हैं. इसको कहते हैं रेटिंग स्केल. रेटिंग स्केल इज वाइडली यूज टू इवेलुएट एंड अप्रेज द परफॉर्मेंस ऑफ द एम्प्लॉयज. रिसर्च के सब्जेक्ट में हम इसको डिटेल में पढ़ते हैं कि रेटिंग स्केल होते हैं, एक रैंकिंग स्केल होते हैं, किस तरीके से हम रेट करते हैं. एक अभी जो चीज़ हमने डिस्कस की थी सब्जेक्टिव मेजर्स ऑफ परफॉर्मेंस, तो एक जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट ये होता है कि सब्जेक्टिव मेजर्स ऑफ परफॉर्मेंस कुछ ऐसे मेजर होते हैं जो मेजरेबल नहीं होते हैं, लेकिन उसको हम मेजरेबल बना सकते हैं बाय यूजिंग द पर्टिकुलर इंस्ट्रूमेंट और क्वेश्चनेयर और दिस रेटिंग स्केल. ठीक है, उसको आगे जाके भी मैं आपको एग्जाम्पल भी डिस्कस करता हूँ. जिन लोगों ने रिसर्च पढ़ी है उसमें हम डिटेल में ये इंस्ट्रूमेंट्स डिस्कस करते हैं. तो इस तरीके से हम इसको रेट करते हैं उसके एम्प्लॉयज के बिहेवियर्स को. इन दिस वे दिस सिस्टम इज ईजी टू कंस्ट्रक्ट टू यूज एन एम्प्लॉय टू अ वाइड रेंज ऑफ जॉब्स एंड दे आर ईजी टू क्वान्टिफाई. बाय यूजिंग दिस रेटिंग सिस्टम इट इज ईजियर फॉर द मैनेजर्स एंड द रेटर्स टू क्वान्टिफाई द परफॉर्मेंस ऑफ द एम्प्लॉयज एंड स्पेशली द इंडिकेटर्स विच आर सब्जेक्टिव इन नेचर. दे आर कॉमन इन द कंपनीज दे रिलाई ऑन द कस्टमर सर्विस. जो ऐसी कंपनीज हैं जो डायरेक्टली रिलेट कर रही होती हैं कस्टमर सर्विस के साथ, ये इस किस्म के सिस्टम बहुत ज़्यादा पॉपुलर होते हैं उन कंपनीज में. नो, इसमें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक्स होती हैं, जो ट्रेट्स होती हैं जो हम रिव्यू करते हैं या इवेलुएट करते हैं, उसमें द फर्स्ट वन इज द वर्क क्वालिटी. ठीक है, व्हाट इज द क्वालिटी ऑफ वर्क द पर्टिकुलर एम्प्लॉयज बीइंग एग्जीबिटिंग वाइल परफॉर्मिंग द जॉब. देन उसकी अपेरेंस, अपेरेंस मीन्स उसका ड्रेस क्या है और काम करने का स्टाइल, ये इसमें आ जाएगा. डिपेंडेबिलिटी एक करेक्टरिस्टिक है या ट्रेट है कि वो कितना ज़्यादा दूसरों पर डिपेंड करता है वाइल परफॉर्मिंग हिज जॉब. ठीक है, जाहिर है जितना ज़्यादा वो इंडिपेंडेंट होकर काम करेगा डेट इज़ गुड फॉर दी ऑर्गेनाइजेशन. अगर वो दूसरों पर डिपेंड करेगा किसी काम के लिए तो वो देट विल नॉट बी गुड फॉर दी ऑर्गेनाइजेशन. देन अनदर करेक्टरिस्टिक इज द कॉपरेशन, के हाउ मच ही इज बींग कॉपरेटेड. He cooperates with his peers, his colleagues and with the bosses and the subordinates. Then initiative, के वो कितना ज़्यादा initiative ले सकता है. ठीक है, decision making उसकी ability क्या है उसको हम judge करते हैं. Judgment, उसका जो judgment भी कि वो क्या whether he is able to judge the different situations. अगर कोई खुदा ना खासा emergency की situation आ जाती है तो वो initiative ले सकता है, उसमें decision making immediately कर सकता है. देन क्रिएटिविटी कितनी है उसके काम में, वेदर इज कोई रूटीन के काम कर रहा है या कोई क्रिएटिविटी भी है उसके काम में. तो ये वो करेक्टरिस्टिक्स हैं या वो जो ट्रेट्स हैं जिनको हम रिव्यू करते हैं वाइल परफॉर्मिंग दी वाइल असेसिंग दी परफॉर्मेंस ऑफ द एम्प्लॉयज. नो अगेन, इसके कुछ फ़ायदे हो सकते हैं, नुकसान भी हो सकते हैं. कैन बी हाईली सब्जेक्टिव इन नेचर. बाई नेचर इट इज़ सब्जेक्टिव, लेकिन इसको हम थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव बना लेते हैं बाई रेटिंग स्केल. These systems rate the individuals on the subjective personality factors rather than objective job performance data. अब ये देखें, ये जितने भी हमने ये characteristics या traits discuss किए हैं ये सारी subjectives हैं. These are not measurable. लेकिन इसको इनकी जो evaluation होती है वो depend कर रही होती है आपके supervisor के judgment पे कि वो किसी के से इन सब चीज़ों को judge करेगा. लेकिन इसके लिए कोई standard scale available नहीं है. हम किसी KG में किसी की वर्क क्वालिटी को या किसी की कॉपरेशन को KG में या मीटर में तो मेजर नहीं कर सकते ना. तो हमें उसको जज करना पड़ता है और हम उसका स्केल डिवाइड कर लेते हैं कि वेरी मच सेटिस्फैक्ट्री और वेरी लेस सेटिस्फैक्ट्री या आउटस्टैंडिंग. इस स्केल के दरमियान फिर हम उसको कहीं या किसी पॉइंट पर रेट करते हैं. इसी को कहते हैं हम रेटिंग स्केल. सो दिस वॉज अबाउट द टेस्ट सिस्टम करेक्टरिस्टिक्स. सेकेंड सिस्टम जो हम यूज़ करते हैं फॉर अप्रेजिंग द परफॉर्मेंस ऑफ एम्प्लॉयज डेट इज द कंपैरिजन सिस्टम्स. इन दिस सिस्टम, दिस सिस्टम इज यूज टू इवेलुएट अ गिवन एम्प्लॉयज परफॉर्मेंस अगेंस्ट डेट ऑफ अदर एम्प्लॉयज. यानी इस सिस्टम में हम क्या करते हैं, हम डायरेक्टली उसकी करेक्टरिस्टिक्स को जज नहीं करते, बल्कि हम उसकी परफॉर्मेंस को दूसरे एम्प्लॉयज की परफॉर्मेंस के साथ जो है रिलेट करते हैं और उसके बाद देखते हैं कि वेदर इज परफॉर्मिंग वेल और नॉट. ठीक है,
इसमें दो तरह के मेथड हम यूज़ करते हैं, और पे अगेन जो पे इंक्रीज होती है डेट इज़ अगेन बेस्ड ऑन रैंकिंग। यानी अगर हम अगर आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन में 10 लोग काम कर रहे हैं एक ही नेचर का काम कर रहे हैं, तो उनकी हम रैंकिंग कर देते हैं, लाइक फर्स्ट पोजीशन, सेकंड पोजीशन, थर्ड पोजीशन होती है ना, दिस इज़ कॉल्ड रैंकिंग। जाहिर है जो सब बहुत अच्छा काम करेगा या जिसकी फर्स्ट पोजीशन है वाइल अप्रेजल, तो उसको हम ज़्यादा पे इंक्रीज़ करते हैं, जिसकी काम है उसकी लेस पे इंक्रीज़ करते हैं। तो इसी कहते हैं हम एम्प्लॉय की रैंकिंग कर लेते हैं। इसमें इस कंपैरिजन सिस्टम में दो तरह के हम मेथड यूज़ करते हैं, एक होता है फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन मेथड और एक होता है पेयर्ड डिस्ट्रीब्यूशन मेथड। नाउ बोथ ऑफ दीज मेथड्स आर अगेन अल्टरनेटिवली यूज्ड, ये एक दूसरे से बिल्कुल सिमिलर मेथड्स हैं, लेकिन थोड़ा सा अगेन डिफरेंस होता है इसमें, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। फर्स्ट लेट्स डिस्कस द फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन मेथड। फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन मेथड इज़ एन अल्टरनेटिव अप्रोच डेट असाइंस द एम्प्लॉयज टू द ग्रुप्स डेट रिप्रजेंट एन एंटायर रेंज ऑफ परफॉर्मेंस, ठीक है, सच एज बेस्ट, मॉडरेट और पुअर परफॉर्मेंस। यानी हम डिफरेंट एम्प्लॉयज़ को डिफरेंट ग्रुप्स में डिवाइड कर देते हैं। कुछ एम्प्लॉयज़ को हम बेस्ट परफॉर्मेंस की कैटेगरी में रख देते हैं, रेंज में रख देते हैं, कुछ एम्प्लॉयज़ को हम मॉडरेट परफॉर्मेंस की रेंज में रख देते हैं, और कुछ एम्प्लॉयज़ को हम पुअर परफॉर्मेंस की रेंज में रख देते हैं। यानी इसमें कॉन्सेप्ट क्या है फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन में, कि हम हर एम्प्लॉय को हर दूसरे एम्प्लॉय के साथ कंपेयर नहीं करते, बल्कि उन ग्रुप्स के साथ कंपेयर कर लेते हैं जो बेस्ट ग्रुप्स होते हैं या जो मॉडरेट ग्रुप्स होते हैं या जो पुअर ग्रुप्स होते हैं परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो उसमें उन ग्रुप्स के साथ उनको कंपेयर करते हैं और उसके बाद उसको प्लेस कर देते हैं कि वेदर वी शुड पुट देम इन द बेस्ट परफॉर्मेंस और द पुअर मॉडरेट परफॉर्मेंस ग्रुप और द पुअर परफॉर्मेंस ग्रुप। So it is not particular, it is not a very popular method with the managers when it fosters, the competition sort of method can distort ratings because employee performance may not fall into the predetermined distributions. यानी इसका मतलब ये है कि ये इस वजह से इतना पॉपुलर नहीं है कि हम जो दो या तीन predetermined जो ग्रुप्स हमने बनाए हुए हैं, हो सकता है वो इन तीनों में लाई ना करे या उसके भी दो ग्रुप्स के दरमियान किसी लेवल पर लाई कर रहा हो, तो ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर मेथड नहीं होता जो फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन है। इसके ऑपोजिट जो सेकंड मेथड है डेट इज पेयर्ड कंपैरिजन, डेट इज वाइडली यूज्ड इन द ऑर्गेनाइजेशंस। नाउ इसमें पेयर्ड कंपैरिजन में क्या होता है, ईच एम्प्लॉय इज कंपेयर्ड टू ऑल द अदर एम्प्लॉयज, ठीक है। इन दिस वे दिस मेथड इज डिफरेंट फ्रॉम द फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन। फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन में भी जो डिस्कस किया कि फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन में हर एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को हर दूसरे एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस के साथ हम कंपेयर नहीं करते, बल्कि डिफरेंट ग्रुप्स के साथ कंपेयर करते हैं। लेकिन पेयर्ड कंपैरिजन में क्या होता है कि इसमें हर एम्प्लॉय को हर दूसरे एम्प्लॉय के साथ कंपेयर करते हैं और उसके बाद फिर हम जज करते हैं कि वेदर ही इज डूइंग वेल और नॉट। तो ईच एम्प्लॉय इज रैंक्ड अकॉर्डिंग टू द नंबर ऑफ टाइम्स दे आर आइडेंटिफाइड एज बीइंग द बेटर परफॉर्मर। उसके बाद उसकी हम रैंकिंग कर लेते हैं, जैसा पोजिशन होती है ना 1 to 10, उसको रैंक कर देते हैं। दिस मेथड इज बेस्ट सूटेड फॉर स्मॉल ग्रुप्स ऑफ एम्प्लॉयज हु परफॉर्म द सेम और सिमिलर जॉब्स। ये मेथड हम ज़्यादातर उन एम्प्लॉयज़ के लिए यूज़ करते हैं, एक तो स्मॉल ग्रुप ऑफ एम्प्लॉयज़ के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, और उन एम्प्लॉयज़ की वैल्यूएशन के लिए यूज़ करते हैं जो आपके एक जैसी जॉब कर रहे होते हैं, ठीक है, जो एक नेचर की जॉब कर रहे होते हैं उनके लिए फिर हम ये वाला मेथड अप्लाई करते हैं। तो दीज दो हमने मेथड इसमें डिस्कस किए हैं, एक होता है फोर्स डिस्ट्रीब्यूशन मेथड, द अदर वन इज दी पेयर्ड कंपैरिजन मेथड, एंड बोथ ऑफ दीज आर दी कंपैरिजन सिस्टम्स विच कैन बी यूज्ड टू अप्रेज दी परफॉर्मेंस ऑफ एम्प्लॉयज। नाउ इसमें थर्ड जो है डेट इज़ अगेन अ वेरी पॉपुलर मेथड विच इज़ यूज्ड फॉर दी परफॉर्मेंस अप्रेजल मेथड। इसमें इसको कहते हैं बिहेवियरल सिस्टम, जिसमें हम बिहेवियर्स को मेजर करते हैं। इसके भी तीन मेथड होते हैं जो हम यूज़ करते हैं बिहेवियरल सिस्टम में। एक द फर्स्ट मेथड इज द क्रिटिकल इंसिडेंट टेक्निक। क्रिटिकल इंसिडेंट टेक्निक इज अगेन वाइडली यूज बाय द डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन, इसको भी हम डिस्कस करते हैं। जो सेकंड इसमें मेथड है या इसमें जो हम मेथड यूज़ करते हैं डेट इज़ बिहेवियरली एंकर्ड रेटिंग सिस्टम, बार्स इसको हम कहते हैं, बिहेवियरली एंकर्ड रेटिंग स्केल्स, एंड द थर्ड वन इज़ बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन स्केल्स। नाउ अगेन ये सेकंड और थर्ड जो मेथड है दीज आर अगेन सिमिलर टू ईच अदर, साइनोनिम्स हैं, लेकिन थोड़ा सा टेक्निकल डिफरेंस होता है, वो भी हम इसके साथ ही डिस्कस कर लेते हैं। नाउ लेट्स फर्स्ट डिस्कस अबाउट द क्रिटिकल इंसिडेंट टेक्निक।
क्रिटिकल इंसिडेंट जो टेक्निक है दैट यूज टू रेट एम्प्लॉयज ऑन द एक्सटेंट टू विच दे डिस्प्ले द सक्सेसफुल जॉब परफॉर्मेंस बिहेवियर्स. ठीक है, अगेन आई एम रिपीटिंग, इट रेट एम्प्लॉयज ऑन द एक्सटेंट टू विच दे डिस्प्ले सक्सेसफुल जॉब परफॉर्मेंस बिहेवियर्स. दीज ऑब्जेक्टिव जॉब बिहेवियर मेथड्स वेन डिवेलप्ड एंड अप्लाइड करेक्टली प्रोवाइड द रिजल्ट दैट आर रिलेटिवली फ्री ऑफ रेटर एरर्स एंड बायसेस. तो दिस इज द डेफिनेशन ऑफ द क्रिटिकल इंसिडेंट टेक्निक. लेकिन थोड़ा सा इसको मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए. क्लियर इंसिडेंट का, क्रिटिकल इंसिडेंट का कॉन्सेप्ट ये है कि हम क्या करते हैं, कोई एक इंसिडेंट क्रिएट करते हैं फॉर द एम्प्लॉयज. ठीक है, और फिर हम उसको जज करते हैं कि उस पर्टिकुलर इंसिडेंट को एम्प्लॉयज किस तरीके से हैंडल करता है और हम उसके बिहेवियर को मेजर करते हैं. नाउ इसकी जस्ट आई गेव यू वन और टू एग्जांपल्स इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट. नाउ अक्सर जो आईटी की कंपनीज होती हैं वो क्या करती हैं कि सपोज उन्होंने कोई ऐड दिया हुआ, उन्होंने कुछ लोगों को हायर करना है इन देयर कंपनीज. अब समटाइम्स वो क्या करते हैं कि जो भी एप्लीकेंट्स होते हैं ना उनको अपनी कंप्यूटर लैब में ले जाते हैं जिसमें नेटवर्किंग हुई हुई है. अब वो क्या करते हैं कि उसमें ऑटोमेटिकली उन्होंने कोई एरर क्रिएट किया होता है नेटवर्किंग में. अब वन बाय वन वो अपने एप्लीकेंट को कहते हैं कि आप लैब में चले जाएं और इसको रिमूव करने की कोशिश करें कि व्हाट इज़ द एरर इन द नेटवर्क. यानी एक किस्म का उन्होंने क्रिटिकल इंसिडेंट क्रिएट कर लिया. इसके बाद वो नोट करते हैं उनके बिहेवियर को कि वो उस एरर को किसी के से जज करते हैं, इन्वेस्टिगेशन किसी के से करते हैं और कितनी देर में वो उस एरर को रिमूव करते हैं. अब वन बाय वन वो ये टास्क देते हैं सारे एप्लीकेंट्स को. उसके बाद फिर ये सब चीज़ें वो नोट करते हैं और फिर देखते हैं कि किसने अच्छा परफॉर्मेंस की है ड्यूरिंग दैट पर्टिकुलर क्रिटिकल इंसिडेंट. तो दिस इज अ एग्जांपल ऑफ क्रिटिकल इंसिडेंट कि जिसकी बेस पे हम एम्प्लॉयज के बिहेवियर्स को जो है उसकी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करते हैं. इसी तरीके से एक और रियल एग्जाम्पल मैं देता हूँ. अभी किसी यूनिवर्सिटी का एक ऐड आया और उन्होंने कुछ उनको टीचर्स चाहिए थे. अब उन्होंने जब उनको बुलाया सब टीचर्स को या जो कैंडिडेट्स थे तो उनको उन्होंने कहा कि आपने अपनी आधे घंटे की पावर पॉइंट स्लाइड बना कर लानी है. अब जाहिर है सारे कैंडिडेट ने अपनी पावर पॉइंट स्लाइड तैयार की और उन्होंने अप्लाई किया. जब वो गए उधर, अब उन्होंने क्या किया, जो उसकी मैनेजमेंट थी यूनिवर्सिटी की, उन्होंने कहा कि हमारा जो मल्टीमीडिया है जो वो ख़राब हो गया, तो आपने पावर पॉइंट स्लाइड के बगैर ही अब प्रेजेंटेशन दें 15 मिनट की. यानी ये एक इंसिडेंट उन्होंने क्रिएट किया. ठीक है, यानी वो ये देखना चाह रहे थे कि स्लाइड्स के बगैर भी वेदर दे कैन स्पीक या वो टीच कर सकते हैं कि नहीं कर सकते. इस किस्म की टेक्निक जो हम यूज़ करते हैं इवेलुएट करने के लिए एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को, उसको हम कहते हैं क्रिटिकल इंसिडेंट टेक्निक. आई होप कि ये जो कॉन्सेप्ट है क्लियर होगा सबको. इसको फर्दर अगर कोई क्वेरी हो तो इसको हम फर्दर दोबारा भी डिस्कस कर लेंगे. So in critical incident technique, as we discussed, that employees and supervisors identify and label the job behaviors and results. ठीक है, different behaviors को हम label करते हैं, उसके बाद results देखते हैं और फिर उसकी performance को evaluate करते हैं. Supervisors observe and record. जो supervisors है वो हर एक चीज़ को उसके behavior को observe करते हैं, को किस तरीके से problem solve कर रहा है उसके record करते हैं हर चीज़ को. इसलिए इस ये जो क्योंकि आपने साथ साथ उसको observe करना होता है और उसमें साथ रिकॉर्ड करना होता है, तो इट रिक्वायर्स एक्सटेंसिव डॉक्यूमेंटेशन. जो आपका क्रिटिकल इंसिडेंट होता है उसके दौरान आपको क्रिटिकल जो इसकी एक्सटेंसिव जो है डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट होती है, ताकि साथ साथ आप इसकी डॉक्यूमेंटेशन कर लें और उस डॉक्यूमेंटेशन की बेस पे फिर उसकी परफॉर्मेंस को आप रिव्यू करें. तो डैट वॉज अबाउट द क्रिटिकल इंसिडेंट टेक्निक. सेकेंड जो इसमें हम टेक्निक यूज़ करते हैं, जो सिस्टम यूज़ करते हैं, डैट इज़ Behavioral Ankerd Rating Scale. Behavioral Ankerd Rating Scale. Now this is again a very widely used scale or method to evaluate the performance. And this sort of system is based on 8 to 10 expected job behaviors. Now इसमें हम पहला स्टेप क्या करते हैं कि हम जो एक्सपेक्टेड जॉब बिहेवियर्स हैं उनको पहले पॉइंट आउट कर लेते हैं, आइडेंटिफाई कर लेते हैं. लाइक इसमें पंक्चुअलिटी भी हो सकती है, इसमें ऑनेस्टी हो सकती है, इसमें डिसीजन मेकिंग हो सकती है, इसमें आपका जो है आउटपुट हो सकता है, एफिशिएंसी हो सकती है, इफेक्टिवनेस होती है. जो भी इम्पोर्टेंट जो इंडिकेटर्स होते हैं परफॉर्मेंस के या बिहेवियर्स के, उनको हम आइडेंटिफाई कर लेते हैं. देन एम्प्लॉयज रेटेड ऑन दी एबिलिटी टू परफॉर्म ईच बिहेवियर.
उसके बाद एम्प्लॉयज़ जो हैं उनका जो सुपरवाइजर्स होते हैं वो रेट करते हैं अपने एम्प्लॉयज़ को ऑन द बेसिस ऑफ दीज फॉर ईच ऑफ दीज जॉब बिहेवियर्स. दिस टेक्निक इज सिमिलर टू द क्रिटिकल इंसिडेंट टेक्निक एक्सेप्ट दैट द इंसिडेंट्स आर रिटन एज एक्सपेक्टेशंस इंस्टेड ऑफ अचीव्ड बिहेवियर्स. नाउ दिस पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट. इसमें नाउ दिस पॉइंट जो इसमें हम क्या करते हैं, हम एक्सपेक्टेड बिहेवियर को जज कर रहे होते हैं कि हाउ द एम्प्लॉयज विल कैन बिहेव इन फ्यूचर. ठीक है, इसमें हम एक्सपेक्टेड बिहेवियर को जज कर रहे होते हैं. तो मैंने आपसे कहा था कि जो बिहेवियरल एंकर्ड रेटिंग सिस्टम है और जो दूसरा बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन स्केल है थोड़ा सा स्मॉल सा डिस्टेंस है. एक डिस्टेंस मैं भी आपको बता देता हूँ कि बिहेवियरल एंकर्ड रेटिंग स्केल में हम एम्प्लॉय की एक्सपेक्टेड बिहेवियर को जज करते हैं. ठीक है, एक्चुअल बिहेवियर को जज नहीं करते. लेकिन बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन स्केल में जो थर्ड मेथड है उसे हम उसकी एक्चुअल बिहेवियर को जज करते हैं, उसकी एक्चुअल जो परफॉर्म्ड बिहेवियर होता है उसको हम जज कर रहे होते हैं. तो अभी इसकी एग्जांपल को भी डिस्कस करते हैं. लेट्स डिस्कस द एग्जांपल ऑफ बिहेवियरल एंकर्ड रेटिंग स्केल. ये जैसे आप देख रहे हैं स्क्रीन पे कि आपने डिफरेंट का रेटिंग नंबर्स दे दिए हैं 1 to 7. ठीक है, अब इसमें 1 or 2 नंबर जो हैं डेट इज़ रिलेटिंग टू द पुअर परफॉर्मेंस ऑफ द एम्प्लॉय. ठीक है, यानी इसका मतलब है कि इट फेल्स टू मीट द एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ परफॉर्मेंस. यानी जिनको हम 1 or 2 नंबर देंगे या रेट करेंगे जिसको 1 or 2, इसका मतलब है दे आर नॉट बीइंग एबल टू परफॉर्म वेल विद इन द ऑर्गेनाइजेशन. अगर वो बिल्कुल ही परफॉर्म नहीं करता तो वो उसको हम बिल्कुल ही लोअर नंबर दे देंगे, 1 दे देंगे, या कुछ अगर बेहतर परफॉर्म कर रहा है तो उसको 2 नंबर दे देंगे. ये जो एग्जाम्पल है ये हम देख रहे हैं कि हाउ द एम्प्लॉयज बिहेवियर उसका कस्टमर सर्विस या कस्टमर के साथ कैसा बिहेवियर होता है, तो उस पर हम इसकी रेटिंग कर रहे हैं. इधर 3, 2, 3, 4, 5 नंबर्स हमने दिए हुए हैं कि ही मीट्स द एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ परफॉर्मेंस, कि जब वो कस्टमर के साथ अपना इंटरेक्शन कर रहा होता है तो उसका जो बिहेवियर होता है डेट इज़ एक्सेप्टेबल होता है, या उसकी जो स्टाइल है वो एक्सेप्टेबल होता है. इसमें भी अगेन अकॉर्डिंग टू हिज परफॉर्मेंस 3, 4, 5 एक्सपेक्टेड परफॉर्मेंस है कि हाउ ही विल बिहेव विद द कस्टमर्स. इसी तरीके से थर्ड जो लेवल है डेट इज़ 6 to 7, उसमें वो कहता है कि वो एक्सेप्टेबल इसका जो लेवल है डेट इज़ एक्सीडिंग द डिज़ायर्ड लेवल ऑफ परफॉर्मेंस. अगर बहुत ही वो आउटस्टैंडिंग है तो उसको हम 7 नंबर दे देंगे, अगर थोड़ी सी कम है तो उसको हम 6 नंबर दे देंगे. तो ये वो रेटिंग है जो मैं आपको बता रहा था जिसकी बेस पे हम चीज़ों को क्वांटिफाई करते हैं. और दिस इज़ द एग्जांपल ऑफ एंकर रेटिंग स्केल जो भी हम डिस्कस कर रहे थे. नाउ ये जो बिहेवियरल एंकर रेटिंग स्केल है इसके भी अगेन कुछ एडवांटेज भी हो सकते हैं, कुछ डिसएडवांटेज भी हो सकते हैं. एक तो इसका एडवांटेज ये होता है कि इट इज़ मोस्ट हाईली डिफेंसिबल इन कोर्ट बिकॉज इट इज़ बेस्ड ऑन द एक्चुअल ऑब्जर्वेबल जॉब बिहेवियर्स. यानी ये जो ऑब्जर्वेबल बिहेवियर होता है उस पर ये डिपेंड कर रहा होता है, तो उसको हम कोर्ट में डिफेंड कर सकते हैं. देन इट इनकरेजेज ऑल द रेटर्स टू मेक वैल्यूएशन इन सिमिलर वे. ठीक है, यानी जितने भी हमने एक परफॉर्मा बना लिया जो भी मैंने एग्जाम्पल में आप डिस्कस कर रहे थे कि ये परफॉर्मा आपने बना लिया, नो इसी की परफॉर्मेंस की इसी परफॉर्मे की बेस पे हम सबकी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट कर रहे हैं. तो ये इसका एक एडवांटेज है. इसका डिसएडवांटेज भी है, इट इज़ डिफिकल्ट टू मेंटेन द वॉल्यूम ऑफ डाटा. अब अगर इस किस्म के हम फॉर्म जो है सबके लिए फिल करेंगे तो ज़ाहिर है विल हैव टू मेंटेन द डॉक्यूमेंटेशन एंड द लॉट ऑफ डॉक्यूमेंट्स विल बी रिक्वायर्ड. ईच जॉब मस्ट हैव डिस्टिंक्ट अप्रेजल डॉक्यूमेंट्स. ठीक है, अब एक यानी ये जो हमने एग्जांपल डिस्कस की ये आपकी कस्टमर के पॉइंट ऑफ व्यू से कि कस्टमर के साथ कैसे डील कर रहे हैं. लेकिन क्योंकि हर इसी तरीके से फॉर द डिफरेंट जॉब्स यू विल नीड द डिफरेंट परफॉर्मर, यू विल नीड द डिफरेंट क्वेश्चंस, यू विल नीड द डिफरेंट इंडिकेटर्स एंड द बिहेवियर्स. तो हर जॉब के लिए आपको सिमिलर इसी किस्म का परफॉर्मा या क्वेश्चन बनाना पड़ेगा. इसी तरीके से एज द जॉब चेंज द डॉक्यूमेंटेशन विल आल्सो चेंज अकॉर्डिंग टू द डिफरेंट जॉब यू विल हैव टू मेंटेन द डॉक्यूमेंटेशन. So these are some of the disadvantages of this behavioral anchored rating system. Next, इसमें method हम use करते हैं that is behavioral observation scales. Behavioral observation scales. Now behavioral observation scales में the documents positive performance behaviors on the this sort of method is based on the positive performance behaviors on job dimensions.
एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो पॉइंट है इस मेथड में, दैट इज एम्प्लॉयज आर रेटेड ऑन द एग्जिबिटेड बिहेवियर्स, यानी वो एक्सपेक्टेड बिहेवियर्स पे हम उसको रेट नहीं करेंगे, उसको हम रेट करेंगे उसकी एक्चुअल परफॉर्मेंस पे या उसकी एग्जिबिटेड परफॉर्मेंस पे, ठीक है। रेटिंग एवरेज फॉर ओवरऑल रेटिंग एवरेज रेट इसको हम करेंगे ना उसकी। लेट्स डिस्कस द एग्जांपल ऑफ बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन स्केल्स। दिस इज एग्जांपल ऑफ बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन स्केल। द परफॉर्मेंस इज असेस्ड इन टर्म्स ऑफ द फ्रीक्वेंसी विद विच स्पेसिफिक बिहेवियर्स आर परफॉर्म, यानी इसमें हम फ्रीक्वेंसी को काउंट कर रहे हैं। किसी हॉस्पिटल की एग्जाम्पल है, अगर हमने नर्सिस की परफॉर्मेंस को वेरिएट करना हो तो उसमें तीन हमने इंडिकेटर्स इसमें लिखे हुए हैं, दैट इज द ईजीज पेशेंट फेयर्स, कि पेशेंट के साथ वो किस तरीके से उसको काम डाउन करती हैं, फॉलो हॉस्पिटल प्रोसीजर्स को कितना ज़्यादा फॉलो करती हैं, देन फॉलो डॉक्टर्स ऑर्डर्स, ये उन्होंने बिहेवियर्स किए हुए। ना उसकी फ्रिक्वेंसी के हिसाब से इसको हम रेट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल ईजीज पेशेंट्स फेयर्स में हमने इसको रेट किया हुआ है 1 to 5। 1 मीन्स ऑलमोस्ट नेवर, यानी कभी भी वो अच्छा बिहेव नहीं करती, उसको अच्छे तरीके से टैकल नहीं करती पेशेंट्स को। और 5 मीन्स ऑलमोस्ट ऑलवेज, कि हर दफ़ा वो जो है पेशेंट के साथ बड़े अच्छे तरीके से उसको टैकल करती है और उसके फियर को या उसको काम डाउन करती है। तो इस किस्म के जो है हम स्केल यूज़ करते हैं। अगेन दोनों मेथड आपको मैंने बताया था कि सिमिलर हैं, लेकिन थोड़ा सा टेक्निकल डिफरेंस ये है कि बिहेवियरल एंगल रेटिंग स्केल में हम जो एक्सपेक्टेड जो बिहेवियर्स हैं उसको इवैल्यूएट करते हैं, व्हाइल इन बिहेवियरल ऑब्जर्वेशन स्केल जो एक्चुअल ऑब्जर्वेशन है, जो एक्चुअल उनका बिहेवियर है या जो एग्जिबिटेड बिहेवियर्स है उसको हम रेट डाउन करते हैं। नेक्स्ट मेथड जो हमने डिस्कस किया था, दैट इज गोल ओरिएंटेड सिस्टम्स। नाउ दिस इज अगेन मोस्ट पॉपुलर सिस्टम फॉर अप्रेजिंग द परफॉर्मेंस ऑफ द एम्प्लॉयज, और इसको मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव्स भी कहते हैं समटाइम्स। मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव्स का कॉन्सेप्ट ये होता है कि हम जब भी एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को इवेलुएट कर रहे होते हैं तो वी लिंक्ड दैट परफॉर्मेंस विद द ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन, कि वो जो कि हाउ मच दे आर बीइंग एबल टू अचीव द ऑब्जेक्टिव। अगर वो ऑब्जेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन के अच्छे अचीव हो रहे हैं वाइल हिज परफॉर्मेंस, इट मीन्स ही इज़ परफॉर्मिंग वेल। अगर ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव ही अचीव नहीं हो रहे तो इट मीन्स ही इज़ नॉट परफॉर्मिंग वेल। तो इसमें हम मैनेज करते हैं चीज़ों को या परफॉर्मेंस को, कि हाउ मच और हाउ एफिशिएंटली एंड इफेक्टिवली द डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द ऑर्गेनाइजेशंस हैव बीन अचीव्ड। तो दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ अगेन गोल ओरिएंटेड सिस्टम। दिस सिस्टम परहैप्स इज द मोस्ट इफेक्टिव परफॉर्मेंस अप्रेजल टेक्निक, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा वाइडली यूज टेक्निक है जो ऑर्गेनाइजेशन में यूज होती है, बिकॉज सुपरवाइजर्स एंड एम्प्लॉयज डिटर्मिन द ऑब्जेक्टिव्स फॉर एम्प्लॉयज टू मीट। ना इस वजह से इम्पॉर्टेंट है कि हम ऑब्जेक्टिव्स डिफाइन कर देते हैं, हम अपने एम्प्लॉयज को बता देते हैं कि आपने कौन कौन से ऑब्जेक्टिव अचीव करने हैं, ठीक है। एम्प्लॉयज रेट देमसेल्व्स ऑन हाउ वेल दे थिंक दे मेट द ऑब्जेक्टिव्स। नाउ दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि इसमें कम्युनिकेशन जो होती है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, कि हम ऑब्जेक्टिव जो हम डिफाइन करते हैं किसी भी जॉब के वो हम कम्युनिकेट कर देते हैं इन अ गुड वे टू द एम्प्लॉयज, तो उन्हें खुद भी पता होता है कि वेदर दे आर गोइंग टू परफॉर्म वेल और नॉट। सो इट विल वेट द एम्प्लॉयज प्रोग्रेस टूअर्ड्स स्ट्रेटेजिक प्लानिंग ऑब्जेक्टिव्स। जो स्ट्रेटेजिक प्लानिंग में हमने ऑब्जेक्टिव बनाए हैं उसको हम लिंक कर देते हैं ऑर्गेनाइजेशन की एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस के साथ, ठीक है। अगर वो स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स अचीव हो रहे हैं तो वी विल से डेट ही इज परफॉर्मिंग वेल, अगर वो स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन के अचीव नहीं हो रहे तो हम कहेंगे ही इज नॉट परफॉर्मिंग वेल। So mainly it is widely used for the professionals and the managers in the different organizations. Iske kuch drawbacks bhi ho sakte hain. Companies generally do not fully describe the scope of the managerial positions. Time consuming method hai, theek hai. Then kyunki aapko objectives ko define karne ke liye for the different jobs you will have to require the time, aur ye bhi again ek technical matter hai ki आप इसके ईच एंड एवरी ऑब्जेक्टिव शुड बी डिफाइन फॉर अ पर्टिकुलर जॉब। इट रिक्वायर्स एक्सटेंसिव कम्युनिकेशन बिटवीन द सुपरवाइजर्स एंड एम्प्लॉयज। इट फोकसेस ऑन स्पेसिफिक गोल्स एट द एक्सक्लूजन ऑफ अदर वाइटल आउटकम्स, विच इज रेफर्ड टू एज रिजल्ट एट एनी कॉस्ट यू नो मेंटेलिटी। यानी इसमें ऑब्जेक्टिव्स ही फिर वो एम्प्लॉय अचीव करने की कोशिश करेगा, उसका बिहेवियर दूसरों के साथ अच्छा हो या ना हो, कॉपरेशन उसकी अच्छी हो या ना हो, तो डैट मे बी इग्नोर्ड, ठीक है। लेकिन इसके इन सारे ड्रॉबैक्स के बावजूद जो है दिस मेथड इज वाइडली यूज्ड एंड देयर इज अ वेरी पॉपुलर मेथड फॉर यूजिंग द इवैल्यूएशन ऑफ द परफॉर्मेंस ऑफ एम्प्लॉयज।
परफॉर्मेंस अप्रेजल प्रैक्टिसेस जो भी हमने डिस्कस किए हैं, द परफॉर्मेंस अप्रेजल जो है जो मेथड है दैट मे बी यूज फॉर द डिफरेंट पर्पजेज विद इन द ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है. इट कंडक्ट जॉब एनालिसिस टू असरटेन द करेक्टरिस्टिक्स नेसेसरी फॉर अ कॉन्टेंट वैलिड परफॉर्मेंस अप्रेजल सिस्टम. देन इट इनकॉर्पोरेट दीज करेक्टरिस्टिक्स इन टू अर रेटिंग इंस्ट्रूमेंट्स, ठीक है. रेटिंग इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट मतलब क्वेश्चनेयर. अभी हमने जो परफॉर्म है आपको मैंने एग्जाम्पल में भी दिखाए थे इंस्ट्रूमेंट, ये इंस्ट्रूमेंट इनको हम टेक्निकली कहते हैं, दीज आर द रेटिंग इंस्ट्रूमेंट जिसमें हम रेट करते हैं एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को. देन इट ट्रेन दी सुपरवाइजर्स टू यूज द रेटिंग इंस्ट्रूमेंट्स प्रॉपरली. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जो परफॉर्मेंस अप्रेजल के लिए हम रेटिंग इंस्ट्रूमेंट्स बनाते हैं तो उसको हमें ट्रेन करता करना पड़ता है जो सुपरवाइजर्स हैं कि आप इनको किस तरीके से प्रॉपरली यूज़ करेंगे. सेटअप फॉर्मल अपील मैकेनिज्म एंड हैव अपर लेवल पर्सनल रिव्यू द रेटिंग्स टू इंश्योर द एक्यूरेसी एंड इफेक्टिवनेस, ठीक है. इसमें हमें एक अपील प्रोसेस भी हम इसमें डालते हैं ताकि अपर लेवल जो जो मैनेजमेंट है दे कैन रिव्यू द रेटिंग्स कि वो एक्यूरेट भी है कि नहीं है. तो ये तीन या चार पॉइंट्स हैं जो हमें देखने पड़ते हैं व्हेन वी आर मेकिंग दीज परफॉर्मेंस अप्रेजल सिस्टम्स. सोर्सेज ऑफ परफॉर्मेंस अप्रेजल इन्फॉर्मेशन, ये भी अपने जो सिस्टम डिफरेंट पड़े हैं जाहिर है इसके लिए हमें डिफरेंट डाटा चाहिए होता है. तो वो डाटा के जो सोर्सेज होते हैं वो कौन कौन से होते हैं. दे कैन बी द डिफरेंट सोर्सेज ऑफ परफॉर्मेंस अप्रेजल इन्फॉर्मेशन. दिस कैन बी द डिफरेंट स्टेक होल्डर्स लाइक एम्प्लॉयज, सुपरवाइजर्स, को वर्कर्स, सबऑर्डिनेट्स, कस्टमर्स, क्लाइंट्स, ठीक है. यानी हमने सपोज के जॉब्स के बिहेवियर्स को, इंडिकेटर्स को डिफाइन करना है तो वी कैन कंसल्ट विद दीज स्टेक होल्डर्स इन ऑर्डर टू डिफाइन दी यू नो जॉब डायमेंशंस, जॉब इंडिकेटर्स या परफॉर्मेंस के क्या क्या इंडिकेटर्स होंगे. इनकी इनके साथ डिस्कशन करने के बाद हम ये डिसाइड कर सकते हैं. परफॉर्मेंस अप्रेजल में एक और जो हम मेथड यूज़ करते हैं दैट इज 360 डिग्री परफॉर्मेंस अप्रेजल मेथड. 360 डिग्री परफॉर्मेंस अप्रेजल मेथड में जो इसकी जो बेस है दैट इट यूजेस मोर देन अप्रेजल सोर्सेज. यानी इसमें हम सिर्फ बॉसेस, आपके सुपरवाइजर्स या आपके बॉसेस ही आपको रेट नहीं करते बल्कि आप इसकी रेट अपने एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस को डिफरेंट लोगों से रेट करवाते हैं. यानी आपके बॉसेस भी आपको रेट कर रहे होते हैं, आपके सबऑर्डिनेट्स भी आपको रेट कर रहे होते हैं, वो भी आपकी परफॉर्मेंस के बारे में बता रहे होते हैं, आपके कुलीग्स बता रहे होते हैं, फ्रेंड्स बता रहे होते हैं, इवन के कस्टमर से भी पूछते हैं, कस्टमर्स भी उसके बारे में बता रहे होते हैं. तो दीज आर दी परफॉर्मेंस अप्रेजल सिस्टम्स इन विच द डिफरेंट सोर्सेज आर यूज टू रेट द परफॉर्मेंस ऑफ द एम्प्लॉयज. और ये जो 360 डिग्री जो इवेल्युएशन सिस्टम है दीज आर मोर अप्रोप्रिएट फॉर वर्क टीम इवेल्युएशंस, ठीक है. अगर हमने टीम की इसकी परफॉर्मेंस को इवेल्युएट करना हो तो ये दीज आर दी वाइडली यूज्ड मेथड्स. नाउ लेट्स डिस्कस अबाउट दी कॉमन रेटर्स एरर्स. मैंने आपसे जो आपसे डिस्कस किया था कि जो एम्प्लॉय की परफॉर्मेंस जो होती है, परफॉर्मेंस को मेजर करना दैट इज वेरी टेक्निकल इन नेचर, ठीक है. इसमें कुछ हमने सब्जेक्टिव इसके इंडिकेटर्स को भी डिस्कस किया, ऑब्जेक्टिव इंडिकेटर्स को डिस्कस किया, उनके कौन कौन से बिहेवियर्स होंगे जो इंपॉर्टेंट हैं फॉर द जॉब वो हमें डिसाइड करने होते हैं. तो रेटिंग जो स्केल है इंस्ट्रूमेंट बनाना, ये जो फॉर्म होता है, ये जो क्वेश्चनर होता है, वो बना इटसेल्फ जो है उसको बनाना एक बहुत ही टेक्निकल चीज़ होती है जिसमें बहुत सी टेक्निकलिटीज इन्वॉल्व होती हैं. और इसमें आपको अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बेस पे बताऊं, इन मोस्ट ऑफ द पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन एज वेल एज इन द प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन 90% जब हम अपने एम्प्लॉयज को इवेल्युएट कर रहे होते हैं तो कोई ना कोई एरर कर रहे होते हैं, ठीक है. वो राइटली हम उसको मेजर नहीं कर रहे होते परफॉर्मेंस को, और हमें इंटेंशनली और अनइंटेंशनली हम डिफरेंट किस्म के एरर्स कर रहे होते हैं, ठीक है. तो इसमें नेक्स्ट टॉपिक में हम इन सब एरर्स को डिस्कस करेंगे कि कौन कौन से एरर्स होते हैं जो हम इंटेंशनली और अनइंटेंशनली कर रहे होते हैं व्हेन वी आर गोइंग टू इवेल्युएट और अप्रेज द परफॉर्मेंस ऑफ एम्प्लॉयज. इन एरर्स को वी कैन डिवाइड इट इन दी फोर कैटेगरीज. एक आपके होते हैं बायस एरर्स, देन देर आर दी कॉन्ट्रास्ट एरर्स, द थर्ड वन इज दी एरर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, एंड दी फोर्थ वन इज एरर्स ऑफ लीनियंसी एंड और स्ट्रिक्टनेस. ये डिफरेंट किस्म की कैटेगरीज हैं, इनको हम वन बाई वन डिस्कस कर रहे हैं.
करते हैं और दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट एरर्स. इसको लेट्स डिस्कस अबाउट दीज एरर्स इन डिटेल.